हल्के दे हाल दे विच आज असी पहुंच चुके हैं मोगा जिले दे हल्का धर्मकोट। हल्का हदबंदी तो बाद इस हल्के नू जनरल कर दिता गया। आओ चलते हैं हल्का धर्मकोट दे विच ते जानने की कोशिश करते हैं इस हल्के दे लोकां दीआं दिक्कतां परेशानियां नू ते पिछले सालां दे विच सरकारां द्वारा करवाए गए विकास कार्यां नू। धर्मकोट हलका मोगा जिले च पैंदा ते इह बेट दे इलाके वजों जाणिआ जांदा है। इह हलका फरीदकोट लोक सभा हलके दा हिस्सा है। पुराने समय च इह इलाका मुसलमान बहुगिणती दा इलाका सी। इसे वजह कारण इस दे नेड़े पैंदे बहुत सारे पिंडां दे नाम भी मुसलमान पिठभूमि वाले पै गए। कोट इसे खान इसे इक उदाहरण है। इह हलका पूरी तरह पेंडू हलका है अते लोक बहुते किसानी धंदिआं राही अपनी रोजमर्रा दी जिंदगी दा निर्वाह कर रहे ने। वोट प्रणाली की शुरुआत तो यह राखवा हलका चलिया आ रहा सी, पर 2008 दी हलकियां दी मुड़ हदबंदी दे बाद इस हलके च दलित वोटां दी गिनती घट जाण कारण जनरल हलका बना दिता गया। 2007 दीआं विधानसभा चोणां च इस हलके तो वोटरां दा रुझान अकाली दल दे शीतल सिंह दे पक्ष च रहा सी। उन्हां ने कांग्रेस दे केवल सिंह नूं हराया सी। उस वेले शीतल सिंह नूं 47,277 वोटां मिलियां सन जदके केवल सिंह नूं 41,577 वोट मिले सन। 2008 ਵਿੱਚ ਬਾਕੀ ਹਲਕਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਧਰਮਕੋਟ ਹਲਕੇ ਦੀ ਵੀ ਮੁੜ ਤੋਂ ਹੱਦਬੰਦੀ ਹੋਈ। ਨਵੀਂ ਹੱਦਬੰਦੀ ਮੁਤਾਬਕ ਧਰਮਕੋਟ ਹਲਕੇ 'ਚ ਕਨਗੋ ਸਰਕਲ ਮੋਗਾ ਮਹਿਲਾ ਸਿੰਘ, ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਪੰਜਤੂਰ, ਕੋਟ ਈਸੇ ਖਾਨ, ਧਰਮਕੋਟ, ਕਿਸ਼ਨਪੁਰ ਕਲਾਂ ਅਤੇ ਮੋਗਾ ਤਹਿਸੀਲ ਦੀ ਧਰਮਕੋਟ ਨਗਰ ਪਾਲਿਕਾ ਦੇ ਇਲਾਕਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। 1 ਜਨਵਰੀ 2011 ਦੇ ਅੰਕੜਿਆਂ ਮੁਤਾਬਕ ਧਰਮਕੋਟ ਹਲਕੇ 'ਚ 1,48,036 ਵੋਟਰ ਆਪਣੇ ਵੋਟ ਹੱਕ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ 78,367 ਮਰਦ ਅਤੇ 69,669 ਔਰਤਾਂ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ। ਨਵੀਂ ਹੱਦਬੰਦੀ ਦੇ ਬਾਅਦ 2009 'ਚ ਹੋਈਆਂ ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ 'ਚ ਵੋਟਰਾਂ ਦੇ ਰੁਝਾਨ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਇਹੋ ਤੱਥ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਵੋਟਰਾਂ ਨੇ ਅਕਾਲੀ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਿੱਤੀ। 2009 'ਚ ਫਰੀਦਕੋਟ ਲੋਕ ਸਭਾ ਹਲਕੇ ਤੋਂ ਅਕਾਲੀ ਉਮੀਦਵਾਰ ਬੀਬੀ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਗੁਲਸ਼ਨ ਨੂੰ ਇਸ ਹਲਕੇ ਤੋਂ 52,234 ਵੋਟਾਂ ਹਾਸਲ ਹੋਈਆਂ, ਜਦਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਡੈਨੀ ਨੂੰ 40,226 ਵੋਟ ਮਿਲੇ। ਧਰਮਕੋਟ ਹਲਕੇ ਨੂੰ ਅਕਾਲੀ ਝੁਕਾਅ ਵਾਲਾ ਹਲਕਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਇੱਥੋਂ ਇਸ ਵਾਰ ਚੋਣ ਜੰਗ ਬੜੀ ਦਿਲਚਸਪ ਰਹਿਣ ਦੀ ਉਮੀਦ ਹੈ। ਸੀਨੀਅਰ ਅਕਾਲੀ ਆਗੂ ਜਥੇਦਾਰ ਤੋਤਾ ਸਿੰਘ ਦਾ ਵਕਾਰ ਇਸ ਹਲਕੇ ਤੋਂ ਦਾਅ ਤੇ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੀ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਕਰੀਬੀ ਰਹੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਬਾਗੀ ਹੋ ਕੇ ਕਾਂਗਰਸ 'ਚ ਗਏ ਸੁਖਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਾਕਾ ਲੋਹਗੜ੍ਹ ਤਾਕਤਵਰ ਧਿਰ ਬਣ ਕੇ ਡਟ ਗਏ ਨੇ। ਕਾਕਾ ਲੋਹਗੜ੍ਹ ਹਾਲ 'ਚ ਹੋਈਆਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਚੋਣਾਂ 'ਚ ਜੇਤੂ ਰਹੇ ਸਨ, ਇਸ ਲਈ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਨ ਆਧਾਰ ਬਾਰੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸ਼ੱਕ ਬਾਕੀ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕਾਕਾ ਲੋਹਗੜ੍ਹ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ ਚੋਣ ਜਿੱਤਣ ਤੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨਗੇ। ਦਿੱਕਤਾਂ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਆ। ਮੋਢੇ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨੌਜਵਾਨ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਅਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਬੇਨਤੀ, ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਆ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੱਲ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਬਣਦਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਹਲਕਾ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਪਛੜਿਆ ਕਹਿ ਲਓ, ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਡਿਪਟੀ ਸੀ ਐਮ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸ਼ੀਤਲ ਸਿੰਘ ਮਿਲਦਾ ਰਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਨਾ ਕੋਈ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਆ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੈਗਾ ਕੁਛ ਵੀ, ਇੱਥੇ ਕਿਸ਼ਤਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਇੱਧਰ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਭਰੋਸੇਮੰਦ ਭੇਜੇ ਆ, ਭਰੋਸੇਮੰਦ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਆਪਦੀ ਤਾਕਤ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਹੁੰਦੇ, ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇਨਸਾਨ ਆਪਦਾ ਘਰ ਛੱਡ ਕੇ ਭਾਜੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਗਾਂ ਕੋਈ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ 35 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਇੱਥੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਬੈਠ ਬਣਿਆ ਹੈਗਾ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਅਸੀਂ ਘਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਾਡੇ ਦੂਜੀ ਤੀਜੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਚੱਲੀ ਵੀ ਆ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਇਹ ਮਿਲਵਰਤਨ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਸ਼ਾਨ ਨਾਲ ਜਿੱਤ ਕੇ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਭਗੌੜੇ ਆ ਬੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਥੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ ਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੋਗਾ ਛੱਡ ਕੇ ਆਪਦਾ ਹਲਕਾ ਛੱਡ ਕੇ ਭਾਜਪਾ। ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਬਾਰੇ ਮੌਜੂਦਾ ਵਿਧਾਇਕ ਸ਼ੀਤਲ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਪਰ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਹਲਕਾ ਬਦਲ ਜਾਣ ਕਾਰਨ ਧਰਮਕੋਟ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਤੇ ਅਸੀਂ ਧਰਮਕੋਟ ਤੋਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਜਥੇਦਾਰ ਤੋਤਾ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਹਲਕੇ 'ਚ ਪਿਛਲੇ 5 ਸਾਲਾਂ ਦੌਰਾਨ ਹੋਏ ਵਿਕਾਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਿਆ ਤਾਂ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਈ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਾਂ ਦੀ ਲੰਮੀ ਚੌੜੀ ਲਿਸਟ ਗਿਣਾ ਦਿੱਤੀ। ਮੇਰੀ ਡਿਊਟੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ 1 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ ਲਾਈ ਸੀ ਇੱਥੇ 2010 'ਚ। 1 ਸਾਲ 1 ਮਹੀਨਾ ਮੈਨੂੰ ਵਿਚਰਦੇ ਨੂੰ ਹੋ ਗਿਆ ਪੱਕੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ 'ਚ। ਉੱਦਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਂਦਾ ਸੀ, 4 ਹਲਕਿਆਂ ਨੇ।
हूँ उस वेले तो मैं इन्हों 140 पिंड पहला जाके आया इन्हें बिजली की प्रॉब्लम देखी और बिजली की प्रॉब्लम यह पिछला जो रिकॉर्ड कटो इन्हों 4 घंटे बिजली खेतों वास्ते नहीं सी मिलती बड़े लोग तंग सीगे और मैं 21 फीडर नवे कढ़वा के दते लैना पिंड दियाँ और 5 जड़े ट्रांसफॉर्म वे 20 MVA के 12.5 दिए नवे लवा के दते ब्रेकर नवे लवा के दते सिंह वाले तो जी बिजली आँदी सी 220 ग्रिड चो इन्होंने पहला वह कंडक्ट सारा बदलने वाला सीगा वो सारा कंडक्ट मोटा बदलाया 2 करोड़ रुपए का 50 करोड़ तो उत्ते बिजली दे खेत्र चल इस हल्के खर्चा होया और 50 किलोमीटर सड़क नवी 1 साल च बनाई इतने हूँ 132 किलोमीटर सड़क जीडिया रिपेयर एस्टीमेट पास होकर टेंडर ला के अपरूवल होकर उन्होंने काम शुरू हो पत्थर मोटा आने लग गया 31 मार्च तो पहला उन्होंने लुक पै गया। देखो जितों तक यह हल्का हैगा इतने काम बहुत होने वाला पंथक हल्का सी जितों तक हल्के की गल आ मेरे लिए तो पता तुम मोगे रहने बच्चा बच्चा कह रहा भी जहेद का परिवार इलेक्शन लड़े मोगे बाघे पुराने दिनियां पंचायत सारे आढ़ती शैलों इकट्ठे होकर बाल साहब मिले भी जहेदर तो सू बाघे पुराने लड़ाओ जी और जितदा सानू दे दौ धर्मकोट के नाराज हो गए वेखो जी सू छा जाओ कि इसलिए तुम आप ही अंदाजा ला लो भी विकास में लोग अजक तरजीह देंगे या गप्पा नहीं देंगे लोग चाहते हैं जो लीडर हो लोगों का वचन करता पूरा करे जितों तक मैं किसी की निंदा कर यकीन रखता मैं तो काम कर यकीन रखता PP बारे तुम बद मीडिया जानते हो कि खोद वो बहुजन समाज पार्टी बारे कुछ नहीं कहना चाहता कांग्रेस बारे कुछ नहीं चाहता। जथेदार तोता सिंह वालों गिनाए विकास कार्यों बारे असी हल्के के लोगों राबता कायम किया उन्होंने हल्के च हुए कार्यों बारे अपनी राय देने कहा तो कुछ निराश दिखाई दिते साफ सफाई का तो कोई है ही नहीं सीवर का काम अगे इधरों चलता इधरों बंद करता दूजे पास शुरू हो गया आ दूसरे पास जो इधरले पास पानी की सानू अजे तक नहीं हो गए 10 साल हो गए पानी की सप्लाई नहीं मिल रही हूँ 2 दिन हो गए पानी आते सरकार दावे तो कर रही है पर कोई भी धर्मकोट विकास पक्षों हजे पिछड़िया होया मार्केट कमेटी भी बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही कोई सफाई का प्रबंध नहीं है तो कोई भी कि पानी दे अपने निकास का कोई भी प्रबंध नहीं है ना ही कोई लाइटा ये साडा जिहड़ा चौंक है इहदे 5 सड़क लगदिया ना ही कोई इत्थे कोई लाइटा का इंतजाम है रात को इत्थे इन्ने एक्सीडेंट होंगे साढ़े शहर के विकास बहुत घट हो जी जिहड़ा पहला कुछ सड़क बनिया हुई सीगियां वह भी हुण टुट चुकिया वा सीवरेज पै रहा साडी बस दशमेश नगर के बिल्कुल नेड़े आके सीवरेज बंद करके तो उन्होंने सारिया पाइपा चुक के दूजे पास ले जाके काम शुरू करवाया साडा यही का सारा एरिया जिहड़ा पहला पाइपा आ गई सीगियां वह सारिया बंद कर दित्तियां इन्हें बिल्कुल नहीं हो रहा जी कोई ध्यान नहीं दिंदा नौजवान वाल बिल्कुल आदि नशे में लगे पे आ कोई इतने है नहीं गलबात विकास साडे शहर में तो कोई विकास नहीं होया ना कोई कॉलेज बनया वा ना कोई वड्डे स्कूल है साडे शहर के लड़कियां नूं बड़ी दूर दूर जाना पैंदा कॉलेज दे विच पढ़न लई बहुत सारे दुखी है बस अड्डे की परेशानी बहुत तगड़ी है जी जो मोगे तो बस आ रही है जलंधर तो बस आ रही है सड़क के उत्ते ही खड़ रही है जी कोई मरीज हो सीधी च मरीज हों तो इत तंग ट्रैफिक का जाम लग जाता जी साढ़े पिंड तो हरेक तरह की परेशानी है जी तुम छप्पड़ देख लो पानी का देख लो की हाल आ इतने स्कूल का देखो की हाल आ कोई डिस्पेंसरी नहीं कोई सहूलत नहीं जानी इस पिंड सड़क की असीवरेज जो पानी सारा सड़कों के बदा खड़ा सारे बूहे सामने खड़ा वा ये लड़ाई झगड़ा होंदा है बाकी लोग लड़ते नहीं इसे एकता करके रुकया काम यह जोड़ा भी ना सरपंच साडा उन्होंने जो ग्रांट एक दो बारी मिली आ तो इन्होंने बंद लोन नहीं दी और सड़क के मिट्टी पई आ कई पिंड दिक्कत मुश्किल पानी दी बहुत ज्यादा आदि थोड़े सामने खालियां देख रहे हो तुम पानी तो बहुत ज्यादा 2-3 मौत मलेरिया के बुखार भी हो चुकी ने तो बहुत ज्यादा बीमारी तो बहुत ज्यादा कारण क्योंकि मलेरिया बहुत ज्यादा फैल रहा साढ़े पिंड में देखो अड्डे से कदम मीह आता गोडे गोडे पानी हो जाता कोई साधन नहीं लंघता उदू आ नाले देख लो तो गंद पाया पाया कोई ना साढ़े छप्पड़ है ना कुछ साढ़े अज घटो घट ही 40-50 साल हो गए ने इको स्कूल से इतने ना बुरजी ना कमल के कि नहीं है ये 5वीं का रह देखो कच्चे घर जड़े ने सारे उम्मीद ठट्ठे पैन ना कोई इन्होंने बना रहा जी पानी सारा खड़ा गलिया के इस तरह नालियों के खड़ा रहा जी जे राही पाते इतों लंघते डिग डिग के लंघते तो बहुत औखे होके जाते 70% बेट इलाका होने कारण यह हलका हमेशा विकास पक्षों सियासी लोगों लिए अखों ओले ही रहा सड़कों का मंदा हाल छप्पड़ों की सफाई ना होना विद्यार्थियों लिए कोई सरकारी कॉलेज ना होना इस गल के सबूत ने बाकी सियासी पार्टियों के नाल नाल धर्मकोट तो बहुजन समाज पार्टी और तीजी धिर बनने की समर्था रखने वाली पीपल्स पार्टी आफ पंजाब ने भी अपना उम्मीदवार उतार दिता है
कुलदीप सिंह ढौस मनप्रीत सिंह बादल दे वफादार ने अते इलाके च उन्हां दा काफी असर रसूख भी है। इसलिए कांग्रेसी जां अकाली उम्मीदवार दी जित दा तवाजन पीपल्स पार्टी दे उम्मीदवार दे हाथ च होवेगा। 4 साल बीत जाण दे बाद भी अज पंजाब विच जो अलामतां पंजाब नूं लगियां होईयां ने, जिस तरह नशाखोरी, रिश्वत, बेरोजगारी, अनपढ़ता, ये असी सारियां दूर करांगे। दोहां ही पार्टियां ने 64 साल एक दूजे नूं भंड के लारे लपे ला के राज कीता है और ना कि कोई पंजाब का विकास किया है। जिहड़ी अज पंजाब विच सरकारी एजुकेशन जिहड़ी है, इहदा बहुत माड़ा हाल हो चुका है। सरकारी सेहत सहूलतां का बहुत माड़ा हाल है। हस्पतालां विच दवाई नहीं, उत्थे सफाई नहीं, उत्थे डॉक्टर नहीं। ये सारा कुछ जिहड़ा एडमिनिस्ट्रेशन ने करना हुंदा है, पर पंजाब विच अज कानून नां दा कोई राज नहीं। असी आउण वाले समय विच कानून दा राज लियावांगे, लीडर दा राज नहीं होवेगा। क्योंकि अज जे कोई डीसी बनना है, आईपीएस बनना है, पंजाब विच इहो जे कोई एजुकेशन नहीं जिहड़े कि पिंडां दे बच्चे जिहड़े जाके हायर एजुकेशन प्राप्त कर सकन, लखां रुपया ला के MBBS या होर जिहड़ी पढ़ाई है वह नहीं कर सकते। ये सारा कुछ जेकर आने वाले समय में पीपल्स पार्टी या पंजाब के सांझे मोर्चे की सरकार आती है, पहल के आधार पर एजुकेशन जिहड़ी है वो एमरजेंसी एक एजुकेशन पर लाई जाएगी, जिस तरह वो सब तो जरूरी एजुकेशन होगी जिहड़ी असी हर एक नूं सरकारी तौर पर देवांगे। जबकि बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार गुरनाम सिंह अपने तौर पर हल्के च मुहिम से निकले हुए ने। देखो जी, जिहड़ा हलका धर्मकोट है तकरीबन 15 साल तो इत्थे विधायक अकाली दल दा रहा है लगातार, तो इन्हां दी सरकार भी पार्टी की रही है, अकालिया की सरकार भी इत्थे रही है, परंतु धर्मकोट दे विच एक भी काम इन्होंने नहीं किया है। हलका विधायक ये कह दे भी मैं आ एक काम किया, आप देनदार हाँ, ये कोई एक भी काम हलका विधायक ने पार्टी सतह में होंदिया भी कोई काम नहीं किया। धर्मकोट दे विच कोई स्कूल नहीं है, गौरमेंट कोई स्कूल नहीं है, एक कुड़ियों का स्कूल है, वो जाके हालत देखो, वो तकरीबन 4-5 कनाल दे विच बिल्डिंग है, कोई उत्थे सहूलत नहीं है बच्चियों वास्ते। आबादी दे विच बनया होया, लड़कियां उत्थे आन जाण लई बड़ी परेशानी का सामना करना पैंदा है, फीसां जवाक दे नहीं सकते, गरीब लोग है। लोग इत्थों बाहरले पिंडां च जिवें नाल लगदे पिंड जलालाबाद अपना लोहगढ़ है, उत्थे अपने बच्चों भेजते पढ़ने वास्ते गौरमेंट स्कूलों, कोई काम नहीं किया इन्होंने, एक भी काम नहीं किया। जिवें मंडी की गल कह रहे हैं, मंडी की जगह तकरीबन कांग्रेस सरकार ने 12-13 साल पहला एक्वायर की 7 एकड़, उस हुण इन्होंने मिट्टी पाई है, वह भी इन्हां दी सरकार जाण वाली है, तो इन्होंने मिट्टी पा के दिखाता जी अं मंडी बनवा रहे हैं। वो तुसी मंडी की हालत देखो, जाके बुरा हाल है मंडी का, सड़कों का बुरा हाल है। कि सड़क का ये वादा करते भी अं आ सड़क रिपेयर कर दिती है, आ मेरे घर तो एक बाईपास जाता ये बरने इन्ने टुटे हुए है, ट्रकों वाले लड़ाइया करते हैं, वह कहता भी वह थले तारे, वह कहता वह थले तारे। इस तरह कोई भी एक भी सड़क नहीं, कोई पानी का विकास नहीं, सीवरेज कहते हैं, गंद पिया हुआ शहर के विच। देखो जी, साड़ी पार्टी का पहले भी इत्थे विधायक रहा सीगा, साड़ी सत्ता दे विच तां पार्टी आई नहीं है, पर फिर भी असी जिन्हें भी वध तो वध लोगों नाल वादे किए है वह पूरे करांगे, तो अपने पार्टी नूं मजबूत करांगे। जे कहा जाए कि जथेदार तोता सिंह अते उन्हां दे परिवार लई इह लड़ाई सियासी भविख तय करेगी तां कोई अतकथनी नहीं होएगी। राखवें तो जनरल होए धर्मकोट हल्के दे विच किसी भी पार्टी दे लई जित नूं यकीनी कहना सौखा नहीं है। यह सी धर्मकोट हल्के का हाल, एक नवा हल्का लैके छेती हाजिर होवांगे, तद तक लई सानूं इजाजत दिओ, पर अपनी राय तुसीं देना ना भुलना। एडिटर @dnitnews.com ते धन्नवाद।